अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई। तो आप सब कैसे हैं? दुआ करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हमारे पास एक गाड़ी आई हुई है जिसका नाम पता तो कुछ भी नहीं है क्योंकि कहीं नाम ही नहीं लिखा है। फिलहाल मेरे हिसाब से ये जो गाड़ी का नाम होगा वो सुविधा होगा। फिलहाल जो भी नाम है तो वो नाम को तो छोड़िए, फिलहाल जो दिक्कत इसमें आई है तो ये हमारे भाई है, इनसे पूछेंगे आखिर इनकी गाड़ी में क्या दिक्कत आई है। तो क्या दिक्कत? मेरी गाड़ी में भाई चलते चलते एकदम बंद हो गई है, एकदम आगे पीछे हो नहीं रही। अच्छा, गाड़ी चलते चलते बंद हो गई, आगे पीछे नहीं हो रही और गड़गड़ाहट की आवाज आ रही। तो चलिए इनकी गाड़ी में देखते हैं आखिर क्या प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम को देखने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, मैंने अपना ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि इसमें ये देखिए अभी जो प्रॉब्लम आई है, गाड़ी घड़गड़ घड़गड़ कर रही है और ई रिक्शा झटका लेता है या ई रिक्शा लोड नहीं लेता, या ई रिक्शे में स्पीड की प्रॉब्लम आती है, या इसकी लाइट नहीं जलती है, हारन नहीं बजता, इंडिकेटर नहीं जलते, और एक्सीलेटर हमें कैसे लगाना है, इसका नया मीटर कैसे हमें फिटिंग करना है, इसका एलआर स्विच सही है या ख़राब है, इसको हम कैसे चेक करेंगे और कैसे सही करेंगे। तो अगर ये सब कुछ आप सीखना चाहते हैं कि ई रिक्शे की जो पूरी वायरिंग होती है हम इसके कनेक्शन कैसे करेंगे और कनेक्शन के तार जो होते हैं हमारे किसमें कितना वोल्टेज आता है, कैसे हम पूरे ई रिक्शे की फुल वायरिंग डालेंगे, और अगर हारन नहीं बज रहा है तो हारन को कैसे हम सही करेंगे, ठीक करेंगे। तो अगर ये सब आता है आपका इलेक्ट्रीशियन कोर्स में, तो अगर ये इलेक्ट्रीशियन आप कोर्स करना चाहते हैं तो मैंने ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट कर दिया। जिस भाई को भी करना हो तो मुझसे ऑनलाइन कोर्स कर सकता है। मात्र 15 दिन का कोर्स है, मात्र 6000 रुपये में वो ई रिक्शे का इलेक्ट्रीशियन बन जाएगा। इसकी जितनी भी लाइटें होती हैं और मोटर कंट्रोलर फिटिंग करना, मोटर कंट्रोलर के कनेक्शन कितने होते हैं, जो हमारे उल्टे सीधे कनेक्शन हमको मिलाना पड़ते हैं, सबसे डिफ़िकल्ट काम जो होता है वो सब कुछ आप इलेक्ट्रीशियन कोर्स में ही सीखेंगे। और सबसे मेन बात ये है, जिस भाई को भी इलेक्ट्रीशियन कोर्स करना हो तो वो मुझे कॉल कर सकता है, और कॉल वो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, वो नंबर मेरा चल रहा होगा, ठीक है। और सबसे मेन बात ये है, जिस भाई को भी कोर्स करना हो तो मुझे वो कॉल करे, क्योंकि भाई वक्त आपका भी कीमती है और वक्त मेरा भी कीमती है, ठीक है। तो वक्त अपना भी बर्बाद ना करे और वक्त मेरा भी बर्बाद ना करे। अगर आपको कोर्स करना हो तो 100 में 1000% मैं आपको कोर्स कराऊंगा। अगर आपका पैसा लूँगा तो आपको कोर्स कराऊंगा, ठीक है। और रही बात फ्रॉडिंग की, तो फ्रॉडिंग का कोई भी मसला नहीं है, इसके लिए आप बेफिक्र रहे। आपके मैं 5-6 हज़ार रुपये लेके कहीं भागने वाला नहीं हूँ। अपना यूट्यूब चैनल छोड़ के नहीं भाग दूंगा, और मेरी शॉप भी है लखनऊ में, तो अपनी शॉप छोड़ के भी मैं कहीं जाने वाला नहीं हूँ, ठीक है। तो जिस भाई को भी करना हो तो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो अब चलते हैं ये वीडियो में मैं दिखाऊंगा आपको कि आखिर इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम आई है। तो ध्यान से देखते जाइएगा, सुनाता हूँ। इसमें मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ आखिर पहले दिक्कत क्या आ रही। ज़रा आप वहाँ चाबी ऑन करके, और इसमें आप देखेंगे तो 3 बैटरी हमारी रखी है, जो कि है एक 24 वोल्ट 24 वोल्ट 24 वोल्ट, और एक बैटरी भी है, मतलब ये 2 बैटरी भी एक साथ कनेक्ट हो जाती हैं 24 वोल्ट पे, ठीक है। और ये एक जो बैटरी है हमारी, ये भी 48 वोल्ट की बैटरी है। एक बैटरी हमारी 48 वोल्ट है, मगर 2 बैटरी को भी अगर हम कनेक्ट करेंगे तो भी हमारा रिक्शा चलता है। तो ये 48 पे भी काम करती है और 24 पे भी काम करती है, यानी कि 2 बैटरी भी कनेक्ट करेंगे तो भी हमारा वही आपका 48 वोल्ट 50 वोल्ट के करीब 2 बैटरी भी निकालेगी। और अगर हम एक बैटरी से इस ई रिक्शे को चलाना चाहेंगे तो एक बैटरी से भी हमारी चलेगी, मगर एवरेज हमारा कम रहेगा। देखिए जैसे कि मैं एक बैटरी यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, और इस बैटरी का देखिए कपलर नहीं लगाया है मैंने, ठीक है, और इस बैटरी का भी हमने कपलर नहीं लगाया है। तो हमारी गाड़ी जो चलती है वो 2 बैटरी पे चलती है, क्योंकि 2 बैटरी पे अगर हम चलाएँगे तो हमारा एवरेज अच्छा रहेगा। और अगर हम एक बैटरी पे भी चलाना चाहेंगे तो एक बैटरी पे भी ये हमारा 48 वोल्ट का ही काम करेगी, गाड़ी तो चलेगी मगर एवरेज कम मिलेगा। तो एक बैटरी मैंने यहाँ लगा दी है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे मैंने जैसे ही कनेक्ट करा, देखिए यहाँ पे लाइट आ गई है 38 वोल्ट। यहाँ पे कितना वोल्टेज आ रहा है? 38 वोल्टेज यहाँ पे देखिए आ रहा है। तो बैटरी थोड़ा सा ये डाउन है, तो देखते हैं एक्सीलेटर लेके, तार सही से लगाइए। तो अब देखते हैं इसको हम चला के। अभी तो यहाँ पे हमको मिल रहा है 38 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो चला के देखता हूँ मैं। तो देखिए गाड़ी में घड़घड़ आवाज़ आ रही, ज़रा एक्सीलेटर लिएगा, मैं आवाज़ देखता हूँ कहाँ से आ रही है। चलाइए ज़रा, चलाइए, आगे पीछे करिए गाड़ी।
तो देखिए घड़घड़ घड़घड़ की आवाज़ आ रही है। तो अभी तो मैं जो आपको दिखा रहा था वो मैं ये दिखा रहा था कि एक बैटरी हमारी 51 वोल्ट, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, आउटपुट इसका 51 वोल्ट है। 40 एम्पियर की एक बैटरी है हमारी, और 2 बैटरी भी हमारी कनेक्ट हो जाती है और एक बैटरी पे भी हमारी गाड़ी चल जाती है, ठीक है। तो ये बात तो आपको समझ में आ गई। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो घड़घड़ घड़घड़ एक्सीलेटर हमारा आवाज़ कर रहा है। ये गाड़ी में क्या हुआ था कि चलते चलते बंद हो गई थी, उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, धुआं निकला कंट्रोलर के पास, और उसके बाद यहाँ जब मैं आगे पीछे कर रहा हूँ तो गड़गड़ गड़गड़ गाड़ी में आवाज़ आ रही है। बस सुनाए ज़रा, चलाइए, देखते हैं आखिर काहे की आवाज़ आ रही। चलाइए ज़रा, चलाइए, एक्सीलेटर लिए, तो ये देखिए आवाज़ आ रही है। चलाइए और पीछे करिए गाड़ी। तो देखिए ऐसी जब आवाज़ आती है तो बहुत से हमारे जो ड्राइवर होते हैं या फिर जो रिक्शा चलाते हैं, या जो है इस तरह की आवाज़ लगती है जैसे कि इसमें जो है इसका क्राउन टूट गया है या गुच्छा टूट गया है, जो घड़घड़ आवाज़ आ रही है, या फिर मोटर फूक गया है, या मोटर में प्रॉब्लम है, या फिर हमारे कंट्रोलर में प्रॉब्लम है। तो बहुत सारी कंफ्यूजन होती है जब ऐसी घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है। तो उसका तरीका क्या है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हम घोड़ी लगाएंगे और घोड़ी लगा के ये चेक करेंगे कि पहिया हमारा घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, या घड़घड़ घड़घड़ वैसे ही बोल रहा है। तो उससे थोड़ा सा मैं अंदाज़ा मिलता है कि इसमें आखिर प्रॉब्लम क्या आई है। तो पहले हम इसमें जैक लगाएंगे, फिर आगे देखेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे हमारा क्राउन खुल रहा है, दोनों तरफ के पहिए खुलने हैं, इसके जैक लगे हुए हैं, और इधर वाल भी देखिए जैक लगा हुआ है। इधर भी रिक्शा बन रहा है हमारा, अगला पहिया रिपेयर हो रहा है, ठीक है। और इधर वाली ये गाड़ी आई भी है सुविधा, तो इसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों को कोशिश कर रहा हूँ सिखाने की। बाकी ये गाड़ी खड़ी है, और बाकी सामने भी देखिए गाड़ी खड़ी हुई है जो बंद है अभी, और ये गाड़ी में भी प्रॉब्लम क्या है वो भी अभी देखेंगे। तो फिलहाल इस गाड़ी को मैं बना के और दिखाता हूँ कि आखिर इसमें क्या दिक्कत है। तो सबसे पहले इसमें हम जैक लगाएंगे। चलिए, जैक लगा लिए। तो ये हमने जैक लगा लिया। अब देखते हैं कि इसमें आखिर क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखिए एक्सीलेटर मैं यहाँ से पूरा फुल ले रहा हूँ, और देखिए पहिया हमारा नाच रहा है। और अभी जब जो है ये गाड़ी ज़मीन पे थी तो गाड़ी बिल्कुल भी नहीं चल रही थी। तो अब ये पहिया रुक जाता है, तो फिर देखते हैं चला के। ज़रा चलाओ, चलाओ वहाँ से। तो देखिए यहाँ एक्सीलेटर ले रहे हैं, 1 मिनट एक्सीलेटर लेते रहो। यहाँ पे देखिए पहिया नहीं चल रहा, गाड़ी रुक गई है। और अब देखते हैं, थोड़ा सा गाड़ी हिलाने में चल रही थी, तो देखिए जैसे ही हिलाया वैसे ही हमारी गाड़ी ऑन हो गई। रोक लो, ब्रेक मारो, ब्रेक मारिए। अब 1 मिनट रुक जाओ। देखिए पहिया रुक गया। अब ज़रा एक्सीलेटर लो वहाँ से। तो देखिए एक्सीलेटर लेने पे गाड़ी अभी नहीं चल रही है। तो जैसे ही हम पहिए पे लात मारेंगे और एक्सीलेटर लेंगे, देखिए गाड़ी हमारी ऑन हो जाएगी। तो ये प्रॉब्लम सही करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो प्रॉब्लम आती है हमारी, ये प्रॉब्लम आती है या तो इसका मैग्नेट ख़राब हो जाता है तब प्रॉब्लम आती है, या तो सेंसर ख़राब हो जाते हैं तब प्रॉब्लम आती है। तो इसी तरह से मोटर में दिक्कत होती है या फिर कंट्रोलर में भी दिक्कत हो सकती है। तो इसमें क्राउन की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसमें हमें सबसे पहले चेक करना है जो मोटर के हमारे तार होते हैं, तो तार अगर हमारा कहीं से ब्रेक होगा तो भी ये प्रॉब्लम आएगी। देखिए यहाँ पे हल्का सा तार छिला हुआ है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। और ये तीनों तार हैं हमारे। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये हमारा ग्रीन है, ये येलो है, और अंदर वाल देखेंगे डिग्गी में। तो सबसे पहले आपको जो नज़र मारनी है वो आपको मारनी है पीली डिब्बी पे, कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा कोई तार टूटा हो। तो देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे इसका डिब्बी खोलो, ज़रा डिब्बी खोलो, डिब्बी। तो इसका पहले हम ऊपर वाला ढक्कन खोलेंगे और ढक्कन में देखेंगे जो हमारे लाल काले हरे नीले पीले तार लगे होते हैं वो आखिर सारे तार हमारे लगे हैं या नहीं लगे हैं। तो पहले हम ये देखेंगे, उसके बाद आगे देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। इसका गाड़ी बंद तो कर दो। वीडियो को पूरा ध्यान से देखते जाइएगा। और यहाँ से कपलर देखिए हमारे ड्राइवर साहब ने निकाल दिया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ आपको जला हुआ दिख रहा होगा डिब्बी में।
यहाँ देखिए लाल वाला भी तार लगा हुआ है और काला वाला भी लगा हुआ है, हरा वाला भी लगा है। कौन सा टूटा हुआ है तार? नीला। नीला वाला तार हमारा जला हुआ है ना। तो नीला वाला तार अगर जला है तो ये तार गया कहाँ, ये देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये देखिए हमारा तार, ये देखिए टूटा हुआ ब्रेक है। तो देखिए अगर हमारा कोई भी मोटर का तार टूटेगा, ठीक है, तो उससे गड़गड़ाहट की आवाज़ आएगी, गड़गड़ गड़गड़ गाड़ी करेगी। और अगर आप सब कुछ डिटेल में सीखना चाहते हैं, बिल्कुल बारीकी से सीखना चाहते हैं कि आखिर ये 3 तार मोटर के क्यों हैं और ये क्या काम होता है और आखिर इसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो इसको हम मल्टीमीटर से कैसे चेक करेंगे, मोटर सही है या ख़राब है, सेंसर काम कर रहे हैं नहीं काम कर रहे हैं, और हमारा रिक्शा बंद हो गया तो हम स्टेप बाय स्टेप क्या क्या चेक करेंगे, तो ये सब कुछ आप सीखेंगे कोर्स में। और ये जो आप देख रहे हैं इतनी सारी वायरिंग जो देख रहे हैं ना, तो ये इतनी आसान हो जाएगी जब आप कोर्स कर लेंगे, जैसे लगेगा ये हलवा है, ठीक है। ये सब कुछ आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो फ़िलहाल अभी मैं यहाँ पे तार जोड़ता हूँ, तार जोड़ के देखता हूँ ये गाड़ी हमारी सही हुई या नहीं हुई। तो सबसे पहले इसको खोल लेंगे। लाओ, इसको यहाँ से खोल लेंगे, जो यहाँ पे हमारा नट लगा हुआ है, खोलो। तो यहाँ पे हमने देखिए तार को खोल लिया है। और हमेशा याद रखिएगा जब भी आप खोलें तो इसका पॉइंट चेक कर लें, कहीं ऐसा तो नहीं कि ढीला हो गया है, क्योंकि हीट होने से इसका पॉइंट ढीला हो जाता है। तो ठीक है, टाइट है बिल्कुल। तो अब नीचे वाला हम क्या करेंगे, इसमें हम क्लिप लगाएंगे, तो क्लिप लगा के फिर आगे चेक करेंगे। तो देखिए हमेशा याद रखिएगा जब हमारा वायर जो होता है ये कॉपर का होता है, पेवर कॉपर, और इसके ऊपर जो होती है वो पॉलिश हुई होती है हमारी एल्युमिनियम की। तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पे जो है देखिए किस तरह से इसका माल झड़ रहा है। तो ये यहाँ से सड़ चुका है, तो जहाँ से हमारी ये सिल्वर कलर का निकलेगा वहाँ से हम क्लिप को लगाएंगे, क्योंकि अगर यहाँ से हमने क्लिप लगाई तो प्रॉब्लम होगी, फिर से हीट करके जल जाएगा। और अगर हीटिंग की प्रॉब्लम आती है तो ये सब कुछ आप सीख जाएंगे इंशाल्लाह। 15 दिन के अंदर, 15 से 20 दिन में बिल्कुल आपको कंप्लीट करा दूँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से पहले काट दूंगा मैं, थोड़ा सा छील के देखता हूँ यहाँ पे, इसको भी काट देते हैं यहाँ से। देखिए टाइट है, अभी भी ख़राब है तार। अभी भी ख़राब है तार। देखिए अब तार हमारा देखिए बिल्कुल क्लीन निकला है, ये देखिए। तो यहाँ पे हमारा तार बिल्कुल क्लीन है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे एक क्लिप। ये हमारी लग गई क्लिप। तो अब इसको हम फिटिंग करेंगे, आगे देखेंगे। तो अगर इसको लगाने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो फिर आगे देखेंगे कि क्या हमारे मोटर में प्रॉब्लम है या फिर कंट्रोलर की प्रॉब्लम है। तो ये सब चीज़ें चेक करना पड़ती हैं, एक एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप चेक करना पड़ता है, जब जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी आपकी। तो भाई एक वीडियो को बनाने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ती है। आप लोगों के लिए मैं इतना बोलता हूँ, मेहनत करता हूँ काफ़ी देर। देखिए कितना काम लगा है दुकान पे, सारे काम को रोक कर आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को भी नॉलेज मिलती रहे। और अगर अच्छी तरह से सीखना चाहते हैं तो कोर्स करके सीख सकते हैं, बाकी अगर धीरे धीरे सीखना चाहते हैं तो आप आराम से वीडियो देखते रहें। क्योंकि देखिए अगर आप कोर्स कर लेंगे तो ये समझ लीजिए कि 100% में 110% कंप्लीट हो जाएंगे। और अगर कोर्स नहीं करेंगे, इसी तरह से सोचेंगे कि अब मैं वीडियो देख देख के सीखता रहूं, तो काफ़ी वक्त लग जाएगा। क्योंकि उसमें मैं बारीकी वाली जो चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, तो वो आप सबको उसमें सीखने को इंशाल्लाह मिलेगा। तो यहाँ पे तार मैंने लगा दिया है और तार लगाने के बाद अब चेक करते हैं
कि क्या वो जो प्रॉब्लम थी वो हमारी सही हुई या नहीं हुई। अगर देखिए वो प्रॉब्लम सही हो गई होगी तो जैसे ही एक्सीलेटर लेंगे ये बिल्कुल पहिया हमारा बिल्कुल परफेक्ट चलेगा। इसको नचाना नहीं पड़ेगा, हाथ नहीं लगाना पड़ेगा। हाँ, वहाँ से ताल लगा दो। चलो एक्सीलेटर लो, फुल चलाओ। पहिया हमारा देखिए बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। यहाँ से सामान हटाओ, पहले सामान हटा के इसको नीचे उतार के चेक करो। चलो बंद करो इसको, नीचे जैक हटाओ। चलो ठीक है, चलो भैया बैठो। तो गाड़ी चेक करवाते हैं और गाड़ी पहले चेक करिए आगे पीछे करके कि गाड़ी हमारी ओके हो गई। जो गड़गड़ाहट की प्रॉब्लम थी, ये जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई है मेरे भाइयों, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। तो ये छोटी मोटी प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम है। इसको छोटा सा मैं बना देता हूँ, आपको आसानी से दिखा देता हूँ सब चेक करके, ठीक है। इसी में इंसान मोटर भी खुलवा देता है, कंट्रोलर भी नया लगवा देता है, उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है। तो गाड़ी देखिए अब आगे पीछे चल रही है और भाई से हम पूछेंगे यहाँ का काम वाम कैसा है भाई। काम बहुत अच्छा है अभी गाड़ी मेरी। और अगर कोई काम सीखना चाहता है तो क्या वो काम सीखेगा? ऑनलाइन मैं काम सिखा रहा हूँ। ऑनलाइन अगर करना 100% में कितने % सीख जाएगा? 90% पूरा 90% आ जाएगा। बाकी 90% तो देखिए मैं सिखा दूंगा, और जो थोड़ा सा रह जाएगा वो आपको खुद करना पड़ेगा। क्योंकि जब इंसान खुद करता है, जब खुद करेगा तभी वो पूरा काम परफेक्ट उसको आएगा। जैसे कि अभी मैंने वीडियो बना के आपको मैंने दिखाया, समझाया, सब कुछ एक एक चीज़ समझ में आई आपके। और जब इसको आप करेंगे तो वो जो 1% है वो आप उसमें कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। और समझदार के लिए तो मेरे भाई सारा ही काफ़ी होता है, बाकी वो खुद ही करने लगता है। तो जिस भाई को भी करना है, सीखना है, तो वो ऑनलाइन कोर्स कर सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।